8:15 अ की ध्वनि। बच्चों, आज हम अ की ध्वनि के बारे में जानेंगे। हिंदी में अंग्रेजी के आ को प्रकट करने के लिए अ का चिन्ह लगाया जाता है। हिंदी के अ और ओ ध्वनि के बीच का चिन्ह अ है। आइए अ के चिन्ह के प्रयोग को समझें। हम ब्लैक बोर्ड पर किससे लिखते हैं? चॉक से। जब हम बीमार होते हैं तो किसके पास जाते हैं? डॉक्टर के पास। आपको पता है हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी। ठीक बताया। अ के चिन्ह को इसी तरह के अंग्रेजी शब्दों पर लगाया जाता है। समझिए और पढ़िए। कॉटन, हॉकी, गॉड, कॉफी, कॉमन, डॉल, डॉक्टर, सॉस, चॉक, वाटर, फॉल, मॉल।